न्यू सुजुकी आल्टो है, इसके जो कंप्रेसर वाली आप इसकी कोयल देख रहे हैं ये जल गई है। ठीक है, इसका क्लच निकल के ना कहीं पे गिर गई है। कोयल और बैरिंग शेयरिंग जो है ना, ये पुली में आप बैरिंग देख सकते हो। बैरिंग की कौन जो बाहर वाली होती है ना, वो इसमें ठहर गई है। अभी घुमाओ कंप्रेसर को, अभी जो है कंप्रेसर घुमा के ना आपको चेक करवा रहे हैं। ठीक है, कंप्रेसर अभी जो है ना अंदर से साउंड भी दे रहा है। इस कंप्रेसर में ऑयल हुआ है ख़त्म, सही है, या जो इसका बैरिंग है ना वो ख़त्म हुआ है, उसकी वजह से जो कंप्रेसर है ना वो जल गया है। बस अभी ये जो है ना जाम घूम रहा था, 10 mm का जो बोल्ट है, कंप्रेसर जो है जाम घूम रहा था और शोर भी दे रहा था घुमाने से ना।